दोस्तों मैं हूं केशव दिवाकर और आप सब देख रहे हैं टेक्निकल ऑटोमोबाइल्स। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि आपको सारे अपडेट नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही स्पेशल एंड खास है क्योंकि आज मैं टेक न्यूज लेकर उपस्थित हूं आप लोगों के लिए, जिसमें आपको ऑटोमोबाइल्स की दुनिया से रूबरू कराऊंगा, उसके लेटेस्ट अपडेट के बारे में बताऊंगा, कौन सा नया टेक्नोलॉजी आने वाला है और कौन सा नया कार या बाइक जो भी लॉन्च होने वाला है उसके बारे में हम इस वीडियो में बातें करेंगे। तो दोस्तों नवंबर का मंथ चल रहा है और इस मंथ में इंडियन मार्केट में महिंद्रा एंड महिंद्रा अपना न्यू कार से धमाल मचाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, महिंद्रा अल्ट्रास G4 2 वेरिएंट एंड 4 कलर के साथ इस न्यू कार को लॉन्च करने वाली है। अगर हम इसका लॉन्चिंग एक्सपेक्टेड डेट देखें तो 24 नवंबर बताया जा रहा है। प्राइस की बात करें तो 30 लाख का स्टार्टिंग प्राइस है, रेंज है, जो कि एक्स शोरूम में इससे थोड़ा ज्यादा हो सकता है। चलिए अब इसका कुछ स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स के बारे में देखते हैं। अगर इंजन की बात करें तो 2.2 लीटर 178 ब्रेक हॉर्स पावर EXD है, डीजल इंजन है। अगर इंजन सीसी की बात करें 2198 इसका इंजन सीसी है, जो कि 420 न्यूटन मीटर तक मैक्सिमम टॉर्क देती है। नंबर ऑफ सिलेंडर 4 सिलेंडर का इंजन है, वॉल्व पर सिलेंडर 4 है। फ्यूल सप्लाई सिस्टम जो है CRDA टाइप है, टर्बो चार्जर लगा हुआ है। अगर ट्रांसमिशन सिस्टम की बात करें तो पूरी तरह से यह मैनुअल है, इसमें सेमी ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन सिस्टम नहीं दिया गया है। और दोस्तों इस गाड़ी का मॉडल कोड नेम जो कि कंपनी कोड नेम है Y400 के नाम से भी जाना जाता है, तो आप बिल्कुल कंफ्यूज मत कीजिएगा। Y400 और अल्ट्रास G4 में दोनों सेम ही है, Y400 इसका बस कोड नेम है। अगर हम ओवरऑल देखें तो बहुत ही कंफर्ट एंड लग्जरियस कार के साथ यह लॉन्च कर रहा है। तो दोस्तों आज के इस अंक में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में सुझाव दें। दोस्तों हम कोशिश करेंगे हर एक संडे को टेक न्यूज लेकर आएं, जिसमें आप लोग को बताएं नया टेक्नोलॉजी के बारे में, कौन सा नया टेक्नोलॉजी अपडेट हुआ है, कौन सी कार लॉन्च करने वाली है, बाइक, जो भी नया टेक्नोलॉजी होगा उसके बारे में हम बताएंगे। मेरा यह कोशिश रहेगा। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।